देखिए, जो नल जल योजना थी, एक आईएएस करके जो आता है उसको 1 साल का प्रशिक्षण चाहिए। सोचिए, जिसको 20 लाख तुम देते हो उसको कोई ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है। ये सरकार, बिहार सरकार की इस मिली भगत है, अपने पदाधिकारियों को संरक्षण दे रही है कि न वार्ड सदस्यों के और उसके सचिवों को कोई ट्रेनिंग दी जाएगी। अगर ट्रेनिंग दी जाती है वार्ड सदस्य सचिव और वार्ड सदस्यों को, तो ये योजना लूटने में हमारे पदाधिकारियों को नहीं बनेगा। इसलिए प्रशिक्षण नहीं दिया गया, न हमारे सचिव को न हमारे वार्ड सदस्य को, और उनको अंधकार में रहकर, डार्क में रहकर, ये सरकार, बिहार सरकार की मिली भगत से ये जितने भी प्रखंड के पदाधिकारी कर्मचारी थे, हमारे वार्ड सदस्यों का नल जल योजना को लूटने का काम किया। अपना परिचय दे दें। मैं शिवसागर सिंह, जिलाध्यक्ष वार्ड सदस्य महासंघ। सागर जी, एक चीज बताएं, महिला करो ना, 5,000 कैसे? अरे जिला 500 मिल नहीं रहा, 5,000 कैसे? 500 रुपया नहीं दे रही है सरकार ना, तो सरकार की कुर्सी हिला देंगे हम लोग, उसकी सत्ता पलटेंगे। जो नियम कानून बना रही है बैठकर पटना में और दिल्ली में लोग बना रहे हैं, तो मैं दिल्ली भेजने का काम करूंगा अपने वार्ड सदस्यों को। जो यहाँ नियम बनता है वहाँ भेजने का काम करूंगा। और मैंने ये प्रण कर लिया है कि 24-25 की करो तैयारी, 24-25 की करो तैयारी। बिहार की सत्ता में हो वार्ड सदस्यों की भागीदारी। जो देगा सत्ता में हिस्सेदारी, वो होगा वार्ड सदस्य के वोट के